अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं ज़ीशान फराज और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मैक्सिमम मसाला। तो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है कि परिंदे पानी के अंदर कैसे तैर लेते हैं। तो चलिए बगैर ताखीर किए बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। कई जंगली बतखें या मुर्गाबियाँ और दूसरे समुद्री परिंदे मुख्तलिफ तरीकों से पानी के अंदर दूर तक तैर लेते हैं। इनमें से ज्यादातर जैसे पनडुब्बी और मारखोर अपना सर सीधा नीचे करके पूरी कुव्वत से पानी की सतह को चीरते हुए बहुत आगे कहीं जा निकलते हैं। इस अमल में इनकी टांगे और पाँव इन्हें ताकत मुहैया करते हैं। काज सफेद किस्म के परिंदे पानी की सतह पर और ज़ेरे आब दो तरह के तैराक होते हैं, बहरी अबाबिले और मारखोर। इन परिंदों में शामिल हैं जो दर हकीकत तैराकी नहीं करते, बल्कि फिजा से अपना शिकार ताकते ही बरक रफ्तारी से गोता लगाते हैं और इसे काबू करने के बाद पानी से वापस उभरते और उठ जाते हैं। दोस्तों, काज सफेद 130 फुट तक की बुलंदी से झपटते हुए पानी के अंदर मछली का ताक़ुब करते हैं। क्या आप जानते हैं कि ज़ेरे आब तैराकी के असल माहिर तो पेंगुइन होते हैं, जो कि पानी में इस तरह से उड़ते हैं जैसे कोई दूसरा परिंदा हवा में उड़ता है। पेंगुइन पानी के अंदर ही अंदर लंबे फासले तय कर लेते हैं। दोस्तों, बरकमाही लंबी टांगों का मालिक ऐसा तैराक परिंदा है जिसकी चोंच चम्मच की तरह होती है और वो खुराक की तलाश में अपनी चोंच पानी के अंदर दाएं से बाएं घुमा सकता है। अच्छा तो फ्रेंड्स, हमारी आज की वीडियो यहीं तक। मजीद दिलचस्प वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और सब्सक्राइब बटन के साथ बने बेल आइकॉन को भी दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिल सके। तो चलिए मुझे दीजिए इजाजत, मैं मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो के साथ। फी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफिज।